बसमिन बसम कैसे हैं आप सब आज हम बनाने जा रहे हैं बैंगन जिसके लिए लिए हमें आधा किलो बैंगन हमने पानी में बैंगनों को उबाल लिया है अब उबाली है तो अब हम इसकी कटिंग करेंगे दो आदद लिए हैं हमने टमाटर चार आदद हमने लिए हैं प्याज नॉर्मल साइज़ के और हमने पाँच आदर लिए हैं आलू अब आलू की कोंटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं चार अदद लिए हमने हरी सब्ज मिर्चें वन टीस्पून हल्दी, टी हल्दी वन ट वन टी ज़ीरा पाउडर वन ही टी धनिया पाउडर वन टेबल हमने अदरक लहसुन की पेस्ट ली है वन टेबल हमने लाल मिर्ची पिछली लिए हैं वन टेबल हमने नमक लिया है अब हम इन चीज़ों की कटिंग करेंगे कि हमने इस तरह एक लाइन मल दी इसको टर्न किया इस तरह। सेम इसी तरह चारों की कटिंग कर लेंगे आप इसी रेसिपी से बनाएंगे आई होप आप सबको बहुत पसंद आएगा अब हम इसकी कटिंग इस तरह करके इसकी कटिंग कर लेंगे इसकी कटिंग करने लगे इसका साइड पे करके आप देख सकते हैं इसी तरह मजीद कटिंग करने कटिंग कर लिया है बैंगन की प्याजों की बिल्कुल भरी भरी काटे हैं आलू और टमाटर इन तीनों चीजों की हम कटिंग कर चुके हैं बैंगन को सिर्फ आपने पानी डाल के दस मिनटों बाद में उसके बाद आपने निकाल के इसी तरह इसकी कटिंग कर लेनी है दो चम्मच हमने ये वाले घी के डाले हैं सबसे पहले हम प्याज शामिल करेंगे प्याजों को नरम कर लेंगे प्याज हमारे सोते हो चुके जिसको हम नरम भी कहते हैं अब इसमें हम वन टेबल स्पून अदरक लहसुन की पेस्ट शामिल किए इसको अच्छे से मिक्स कर ले ताकि अदरक लहसुन की जो स्मेल होती है वो मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाए और अदरक लहसन जो है लाइट सा पक भी जाए ताकि अदरक लहसुन की स्मेल खाने में ना आए अदरक लहसुन की जो स्मेल है वो बिल्कुल मोहम्मद तौर पर ख़त्म हो चुकी है इसका कलर भी लाइट सा चेंज हो गया अब हम इसमें दो दो टमाटर शामिल करेंगे नरम तक हम इसको मिक्स करेंगे टमाटर हमारे सोते हो चुके हैं जीरा पाउडर धनिया पाउडर लाल मिर्च और हल्दी हम शामिल कर रहे हैं। बिल्कुल थोड़ा सा हमें इसमें पानी शामिल किया ताकि जो नमक मिर्च है वो लग ना जाए नीचे आलू शामिल करके अच्छे से बुनाई कर लेंगे जैसे इसका व्यू कराना शुरू हो जाएगा निकलना शुरू हो जाएगा तो हम इसमें एक कप पानी डाल के आलूओं को गलने के लिए रख देंगे जब भी आप किसी हांडी की बुनाई अच्छे से करते हैं तो उसका टेस्ट अपना ही बहुत मज़ेदार होगा हमने इसकी बुनाई कर ली है अब आप देख सकते हैं आलू ने और मसालों में अपना घी छोड़ दिया अब हम इसमें एक कप पानी डाल के आलू गलने के लिए रख देंगे एक कप हमने पानी डालिए इसको लाइट सा मिक्स कर लिए अब हम इसको कवर करके पाँच मिनट के लिए आलू गलने के लिए छोड़ें हम इसका ढक्कन उठा रहे हैं पाँच मिनट हो चुके हैं इसमें मान रहे माशाला बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसको मिक्स कर लें अब देख लेते हैं। आलू गले कि नहीं गले आलू माशाल्लाह काफी हद तक गल चुके हैं अब हम इसमें बैंगन शामिल करेंगे इसमें नारखानी रहें लें सिर्फ अब इसको दस मिनट के लिए दोनों चीज़ों को ताकि दोनों चीज़ों का टेस्ट जो है वो मिक्स हो जाए और अच्छा सा टेस्ट हो जाए दोनों चीज़ों को गलने के लिए रख लें 10 मिनट के लिए आलू में अगर थोड़ी सी कचक रह भी गई तो वो बैंगन के साथ ही मुकम्मल तौर पे तैयार हो जाएंगे 10 मिनट हो चुके हैं हम इसका ढक्कन उठा रहे हैं माशा माशा आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत कलर आया और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है बसमान आलू चेक कर लेते हैं माशाल्लाह आलू भी मुकम्मल तौर पे गल चुके हैं बैंगन भी गल गया माशाल्लाह हमारी बैंगन आलू मुकम्मल तौर पे तैयार हो गया इसमें। अब हम इसमें मिर्ची डाल रहे हैं इसको सिर्फ एक मिनट के लिए आप जमते रखेंगे ताकि जो, मिर्चे जो है जो हैं वो इसमें मिर्चों का टेस्ट इसमें मिक्स हो जाए देख सकते हैं मुकम्मल तौर पे बैंगन आलू तैयार हो चुके हैं खाने में भी बहुत डिलीशियस और जायकेदार है इसी रेसिपी से आप घर पर ट्राई करिएगा जिस चीज जिस तरीके से मैंने बनाया इंशाल्लाह बहुत ही जायकेदार और बेहतरीन बनेगा कमेंट्स में मुझे बताइया करें कि मेरा खाना कैसा लगता है आपको और घर पर ज़रूर ट्राई करिए करें मेरी पूरी कोशिश रहती है कि मैं ईजी टू क्क रेसिपियाँ बनाऊँ ताकि आप सब ईज़िली बना सकें थैंक यू सो मच वॉचिंग माई वीडियो दुआओं में याद रखिएगा अला हाफ